Assalamu alaikum to everyone. Right now I am into the therapy session और मैं इस वक्त मौजूद हूँ। डॉक्टर साहब थोड़ा सा अपना तारुफ करा दें, 30 सेकंड का अच्छा हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर शिराज अहमद है। मैं एक फिजियोथेरेपिस्ट हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैं फ्रेशली ग्रेजुएट हूँ इसरा यूनिवर्सिटी से और मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ तकरीबन 2 साल से। और मेरा ये क्लिनिक जहाँ पे सर हमारे साथ अवेलेबल हैं वो है गुलजार जी रोड पर, बिल्कुल पायनियर फाउंटेन सोसाइटी के साथ। डॉक्टर साहब प्रीवियस मेरा एक्सपीरियंस कैसा था जो तकलीफ में मैं आया था आपके पास? सर आप हमारे पास आए थे बैकएक की प्रॉब्लम के साथ और हमने आपको ट्रीट किया था। तकरीबन हमने आपको फिजियोथेरेपी का सेशन दिया था 30 से 40 मिनट का। उसमें हमने फिजियोथेरेपी की मुख्तलिफ टेक्निक्स जो है वो आप पे अप्लाई की। तो स्नैक टेक्निक्स होती हैं, वर्टिकल मोबिलाइजेशन, मैनिपुलेशन एंड मसल रिलैक्स किए थे हमने। ये वाली ज़बान हमें समझ तो ये फिजिकल थेरेपी की ज़बान है तो इम्पोर्टेंट तो ठीक था। हाँ, तो इसमें यह है कि काफ़ी सारा जब मस्कुलर प्रॉब्लम हो जाती है हमारी बॉडी में तो फिज़िकल थेरेपी का जो ट्रीटमेंट है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहता है। जिस तरह पैरालाइज के पेशेंट्स में और स्ट्रोक के पेशेंट्स में, जो बेड बाउंड पेशेंट्स होते हैं उनमें फ़िज़िकल थेरेपी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। तो ये सारी चीज़ें हैं मस्कुलर न्यूरोमस्कुलर कोऑर्डिनेशन के। मुझे शदीद तकलीफ थी। डॉक्टर साहब क्या होता है ये बैक साइड C7 कहते हैं, क्या कहते हैं इसको बोलते हैं L5, L1 से लेके L5, L1 से लेके L5 तक अपना बेड़ा गर्क हुआ हुआ था। इनके पास में आया, इन्होंने वो ड्रिल चलाई। उसके बाद वो जो आप कैरोप्रैक्टर्स के सारे वो क्या कहते हैं मैनिपुलेशन क्रैक्स सारे किए। तो उसके बाद अलग लगे साइन फिट आई। मेरी बेटी को बुखार था तो आज ये लगे हाथ मेरे हाथ से चढ़ गए। इस वक्त ये फ्री थे तो मैंने कहा एक सेशन दे दें मुझे ना क्रैक्स वाला डॉक्टर साहब। तो विल कंटिन्यू इट, हम लोग साथ ही हैं आपके। बगैर स्क्रिप्टेड होती है मेरी सारी चीज़ें और आप देख लें कोई फिल्टर नहीं लगा हुआ, बिल्कुल ऐसे ही और कोई स्क्रिप्टेड नहीं है। चलिए शुरू कर। थैंक यू डॉक्टर। अच्छा आदि अब आप बैठेंगी यहाँ पर, ठीक है। अब आप देखिएगा डॉक्टर अंकल जो है वो बाबा को ना थेरेपी करेंगे। डॉक्टर साहब सीधा लेटो, आपने उल्टा लेटो। ओके अच्छा जी, प्लीज़ डिटेल करते रहिए डॉक्टर साहब लोगों के लिए कि आप क्या करने जा रहे हैं नेक्स्ट। ओए होए होए आदि अब बाबा लेट गए, देखा आपने? आयु ओके, इसमें थोड़ा सा एक्सपोज होगा। हाँ ये बैक, हाँ बैक अगर हम एक्सपोज ना करें नहीं हो पाएगा ना। ठीक है, नो इशू नो इशू। सबसे पहले हमारे पास फिजिकल थेरेपी में बेसिक मशीन आती है, टेंस मशीन। ये मस्कुलर स्टिमुलेशन के लिए यूज़ करते हैं हम। पेन मैनेजमेंट के लिए, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाने के लिए, कहीं पे अगर न्यूरोमस्कुलर कोऑर्डिनेशन बढ़ाना है, जैसे स्ट्रोक के पेशेंट में EMS का यूज़ करते हैं। इसमें डिफरेंट मोड्स होते हैं तो वो हम इसमें पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है, तो उस हिसाब से हम इसको यूज़ करते हैं। जी जैसे लास्ट टाइम आपने मुझसे पूछा था कि मुश्तबा आप कितना प्रेशर बियर कर सकते हैं इसका। बिल्कुल, इसमें आती है इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन, ठीक है, जो हम थेरेपेटिक पर्पस के लिए यूज़ करते हैं ह्यूमन बॉडी पे। वाइब्रेशंस कॉल होती हैं इस पर, ओके, और इससे मसल्स रिलैक्स होते हैं, स्टिफनेस कम होती है, ओके, और पेन भी मैनेज होता है। ओके। लेकिन डॉक्टर साहब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह आपके हाथ में, अल्लाह ने बड़ी शफा रखी है। मैं एक सेशन आपसे लेके गया था एंड आई बिकेम वेरी वेल माशाल्लाह। कोई तकलीफ़ नहीं है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कोई चुभन नहीं है। हाँ आपने जो एक्सरसाइज बताई थी उसमें डंडी मार रहा हूँ, वो नहीं करता मैं। अच्छा, एक्सरसाइजेज जो है वो बहुत ज़रूरी होती है, ना कि सिर्फ उसके लिए जिनको प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन हर इंसान के लिए। अपना लाइफ स्टाइल जो है जितना एक्टिव रखेंगे और सेडेंटरी लाइफ स्टाइल से जितना भागेंगे, दूर रहेंगे, उतना ज़्यादा अच्छा उनका लाइफ स्टाइल रहेगा। वो अपनी चीज़ें सही से काफ़ी एज तक जो है वो इंडिपेंडेंटली परफॉर्म कर सकते हैं। ओके, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं हो सकते अगर जो एक्सरसाइजेस करते हैं। ये मैंने हीटिंग पैड लगाया है जी, मैं टेंस के साथ आपको हीटिंग पैड लगाऊंगा। ओके, इसकी ये आपको हीट प्रोवाइड करेगा, ठीक है। लेकिन जब भी आपको कोई भी डिस्कम्फर्ट फील हो आप मुझे आवाज़ दे देंगे, ठीक है, तो मैं आपको लुक आफ्टर करूँगा। डन डॉक्टर, स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। प्लीज़। मैं टेंस मशीन ऑन करने लगा, बताइए डॉक्टर साहब जी। सर फील हो रहा है आपको? जी बिल्कुल आ रहा है।
इंटेंसिटी जहाँ तक आप बेयर करेंगे, अगर ज़्यादा हो जाएगी हम कम कर देंगे। अभी तो मज़ा आना शुरू हुआ है। यस, आई एम डन। नहीं, अभी है गुंजाइश। ठीक है, गुंजाइश है डॉक्टर। गुंजाइश है। बेहतरीन बेहतरीन। तो ये अच्छा डॉक्टर साहब, अभी ना जैसे ही आपने लगाया है, यहाँ हल्का सा पेन फील हो रहा है और यहाँ पर हल्का सा पेन फील हो रहा वाइब्रेशंस है। आ रही हैं या डिस्कम्फर्ट हो रहा है आपको? नहीं नहीं, आई एम वेरी कंफर्टेबल विद दैट। वाइब्रेशंस है डॉक्टर। बस सही, वाइब्रेशंस ही हैं। इसका मकसद ये होता है मशीन को लगाने का कि मस्कुलर स्टिमुलेशन प्रोवाइड करे। ओके ठीक है, डॉक्टर बाकी साहब प्लीज़ हादिया का हाथ लगवाएं ना इसके ऊपर से। इस पे जी, मेरी बेटी का एक्सपीरियंस करवाएं। हादिया देखो। देखो बाबा को क्या लगा हुआ है। आप खड़े हो यहाँ पे, बैठो नीचे, नीचे बैठो। ये देखो, बाबा को क्या लगा हुआ है। बाबा को गरमाइश आ रही है। ए, बाबा को आप प्यार करती हैं? हादिया, हादिया नाम है? जी सर, हादिया नाम। माशाल्लाह, बहुत प्यारी बच्ची, जल्दी से बता दो बाबा जी कितना प्यार करती हैं आप। बहुत शारा। अच्छा सर, ये चलता रहेगा? ठीक है डॉक्टर साहब। कोई भी मसला हो नॉक कर दीजिएगा। ठीक है ठीक है। जज़ाकल्लाह। अच्छा जी जी। हाँ, प्रेशर है ना बेटा, ये प्रेशर मस्कुलर्स के ऊपर। बाबा गाड़ी चलाते हैं, आपको पता है, और कितनी लॉन्ग ड्राइव्स करते हैं बाबा, फिर बैठते हैं, उठते हैं, और आपको गोदी में उठाते हैं, पिड्डी पे उठाते हैं, कमर पे चढ़ जाती हैं आप बाबा की, ऐसे ही है ना। तो बाबा की कमर में दर्द हो जाता है, और अगर दर्द हो जाता है तो भाई बाबा क्या करें, मुझे बताइए आप। नहीं, इसको बंद नहीं कीजिएगा बेटा, इसको बिल्कुल टच नहीं करना दिया। ओके, तो ये एक बेहतरीन एक्सरसाइज है मेरी गुलिया। डॉक्टर अभी आ रहे हैं, अभी आ जाएंगे। अपने चैम्बर में बैठे हुए हैं, अपने ऑफिस में, अभी आ जाएंगे थोड़ी देर। कहाँ है? बॉल है। बाबा की कमर में दर्द होता है ना, आपको पता है। देख लो, बाहर देख लो, लेकिन बाबा के पास आ जाओ वापस, बाहर नहीं जाना, ठीक है। देख लो। जी बेटे। हाँ जी बेटे, बाहर मत जाइएगा, ठीक है। नहीं, कोई नहीं है। और अच्छा, अभी वापस थेरेपी करवा लें, फिर चलते हैं। ओके, आप तो मेरी शहजादी बेटी है ना। जी, खड़ी हो जाइए। हाथ रखिए ऊपर। कितनी वाइब्रेशन हो रही है ना। वाओ, आप लड़की हैं कि लड़का हैं? लड़की हैं आप? है? आप लड़का हैं? आप मेरी बेटी हैं कि बेटा हैं? है?
आप मेरी गुड़िया हैं कि गुड्डा हैं? क्या? गुड्डा हैं। अच्छा, आप मेरी चूचू हैं कि चूची हैं? आप मेरी चूचू हैं कि चूची हैं? कोई बात नहीं। बेटा गाड़ी की चाबी अपने हाथ में रखिएगा, रिमोट, ठीक है? ओके बेटे। हाँ दी, अपने हाथ में रखिएगा रिमोट, ठीक है? अरे आपको मम्मा का ख्याल आ रहा है? क्या ख्याल आ रहा है बताइए? आप मम्मा को आप याद कर रही हैं? अभी चलते हैं मम्मा के पास। पहले पार्क जाना है आपको? अच्छा जी, पार्क चलते हैं। हाँ मेरी जान। जी बेटा, डॉक्टर अंकल के ही हम लोग क्लिनिक में हैं। अभी हमारा नंबर नहीं आया ना आपका? जी सर सही चल रहा है? जी, हीट कर रहा है। चल रहा है? और वाइब्रेशन नहीं वैसे ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है। ए बच्ची। अच्छा जी, है ना? हदीस का बटन प्रेस नहीं करना बेटे। जी, कोई भी बटन प्रेस नहीं कीजिएगा। दिया डॉक्टर अंकल को जवाब आवाज़ दीजिए। जी सर। जी सर। सही है, बहुत अच्छा जा रहा है। सही है। कितनी देर का है? 6 मिनट लगते हैं सर। हाँ 3 मिनट। 6 मिनट। ठीक है बेहतरीन। मैं यही साइड में रखी हूँ। जी जी ज़रूर ज़रूर। सही। जी बाबा। कह दिया? क्या कह रहे हैं? बेटा कोई भी बटन नहीं दबाना आ दिया, छोड़ो। आप देखो घुमा रही हो ना उसको। बाबा ने मना किया है ना आपको, प्लीज़। नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, इसको टच नहीं करना बेटे। नहीं बेटा, किसी भी चीज़ को टच नहीं करना। नहीं करते बेटा। क्या नाम है आपका? नाम बताइए।
हाँ दिया। स्कूल जाती है? नहीं जाती है। हाँ ये जाएंगी नेक्स्ट मंथ से जाएंगी भाई। ओके भाई ऑटो में क्यों जाएंगी भाई? अल्लाह ने गाड़ी दी है आपको, अब गाड़ी में जाएंगी। आपकी गाड़ी है माशाल्लाह, 2 गाड़ियाँ हैं आपके पास, बल्कि 3 गाड़ियाँ हैं माशाल्लाह, 3 गाड़ियाँ हैं आपके पास। जी एक मम्मा की है, एक बाबा की है, एक आपकी है, एक दादा की है। दादा वाली गाड़ी वाइट वाली जो पप्पा के पास है अभी कुछ दिन के लिए, पप्पा के पास है ना अभी कुछ दिन के लिए। जी अभी आप ही के बाबा के पास है। सच्ची कच्ची? आदि क्या कर रही हो? हादिया नाम है आपका? क्या नाम है आपका? और आपके बाबा का? सॉरी नहीं बेटा था, आप खुद ले लो। ख़त्म हो जाएगा? अच्छा थोड़ा ले लो। हादिया क्या कर लो मेरे बेटे? सर ऑफ हो गया? सर इट इज़ अबाउट टू बी ऑफ आई गेस। बस 1 मिनट ही रह गया। डॉक्टर साहब वो ड्रिल मशीन चलाएंगे ना? बिल्कुल ओए होए होए होए, हमारी ज़बान में तो वो ड्रिल मशीन ही है ना। बिल्कुल चलाएंगे। हमारी ज़बान में उसे कहते हैं हैवी मसाजर गन। ओके ऑफ हो गया? अच्छा आपको हीट आई है? बेहतरीन। मज़ीद जो आपका सेशन होगा आगे ठीक है इसमें एक्सपोजर करना पड़ेगा स्किन को। ठीक है। ठीक है तो अगर आप अलाउ कर दें वीडियो की। हाँ मुझे मर्द आदमी है, हमने कौन सा सर? नहीं वो मैंने पूछना ज़रूरी समझा। ऑफ हो गया? यस सर।
बाकायदा स्वेट आ गया। हाँ जी बिल्कुल आया होगा सर, बहुत ज़बरदस्त सीट था और मुझे बहुत सुकून मिला है। हादिया अब आप देखिएगा, आपको मज़ा आएगा देख के। बहुत अच्छी और बहुत बेहतरीन मशीन है सर। बिल्कुल सर। सर डिटेल कर दीजिएगा, आप क्या कर रहे हैं? मैं बिल्कुल कर दूँगा। अब मैं आपको करना लग रहा हूँ अल्ट्रासाउंड। ठीक है, दो तरह के अल्ट्रासाउंड होते हैं। ओके। एक होता है इमेजिंग पर्पस के लिए यूज़ करते हैं, जिस तरह एब्डोमेन में, प्रेगनेंसी में। ये हम जो यूज़ कर रहे हैं वो थेरेपेटिक अल्ट्रासाउंड है। ओके इसमें होती हैं साउंड वेव्स जो डीप पेनिट्रेशंस करवाती हैं। ओके। ठीक। देखिए आपको मज़ा आएगा देख के। और ये कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन भी करवाता है। ओके और जितनी भी मसल में वियर टियर वो होता है या डीप स्टिफनेस या कोई ट्रिगर पॉइंट्स बने हुए होते हैं, ओके तो उनको भी पेनिट्रेट करके रिलैक्स करने की कोशिश करते हैं। ओके, वेरी गुड। सुबह के अलावा थेरेपी सेशन 1 महीने में लेना कितना ज़रूरी है? सर कंडीशन तो कंडीशन वेरी करता है। हमारे पास कुछ ऐसे पेशेंट्स भी आते हैं जिनके लिए बहुत ज़रूरी है रोज़। कोई ऐसे पेशेंट्स भी हैं जिन जो अल्टरनेटिव डेज पे चले जाते हैं। जितनी कंडीशन सही होती जाएगी तो डेज में हम। और अगर आप बिल्कुल ठीक हो अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद भी ले लें तो कोई हर्ज तो नहीं है? नहीं, कोई हर्ज नहीं सर। स्ट्रेचिंग्स करवा सकते हैं, मसल रिलैक्स के लिए MFR दे सकते हैं, मायोफेशियल रिलीज करवा सकते हैं। तो ये जो जिस तरह हमारे वर्क लोड होता है, हाँ जी। बॉडी स्ट्रेस आ जाता है, रेस्टलेसनेस हो रही होती है, एक डिस्कम्फर्ट सा हो रहा होता है, मज़ा ही नहीं आ रहा होता, बेचैनी सी होती है, तो जी। ये सारी चीज़ें जो है वो फिजियोथेरेपी से उसकी कुछ टेक्निक्स होती हैं, जिस तरह MFR मसाज, ओके। उससे रिलैक्स हो जाता है बंदा, काफ़ी हद तक जो है वो फ्रीली फील करता है। ओके हादिया, आपको मज़ा आ रहा है देख के? यूट्यूब पे किस नाम से है सर आपका चैनल? सर अभी बताते हैं आपको। आप पूछें, डॉक्टर अंकल से पूछें। ये मशीन चल रही है जो बाबा की पीठ पे हम ऐसे ऐसे घुमा रहे हैं ना, ये उसकी मशीन है। रीडिंग्स आ रही है, वहाँ पे टाइम चल रहा है वो पता डॉक्टर लग साहब रहा है। रीडिंग्स में क्या हो रहा है? हमने इंटेंसिटी रखी हुई है इसकी, कि आप कितनी फ्रीक्वेंसी के साथ, इंटेंसिटी के साथ जो है वो जो उसकी साउंड वेव्स हैं वो बॉडी में पास करवाना चाह रहे हैं, तो वो लिखा हुआ है और टाइम लिखा हुआ है। मैंने आपको ये 5 मिनट के लिए लगाया। अच्छा जी।
ये मशीन है। हम्म? क्या? हाँ, मशीन। अच्छा, आपके घर पे भी है? बाबा लेकर आए? ओके। आप उसके साथ खेलती हैं? और शाबाश। अच्छा जी। सर वो थेरेपिस्ट क्या कैटेगरी कौन सी होती है कि जिसमें बिल्कुल ज़ख्म हो जाता है, कमर पूरी रेड हो जाती है और ब्लड हल्का हल्का सा स्किन के ऊपर आ जाता है, थेरेपिस्ट जब कर रहे होते हैं? हजामा। नहीं, हजामा तो मैं करवाता हूँ, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन मैं जी जी, वो गाड़ी गवर्नमेंट की गाड़ी है, वो अपनी मर्ज़ी से ही हटती है भाई। पेशेंट है, मैं दे दूँ चाबी? जी जी, ज़रूर ज़रूर। ये ले लें डॉक्टर देना। अच्छा, खातून थी, सॉरी सॉरी डॉक्टर साहब, सॉरी जी। बाबा, हमारी गाड़ी वो हमने खड़ी की हुई थी ना, वहाँ पर किसी की गाड़ी आई थी, तो थोड़ा सा सही करके खड़ा कर। अभी आ जाएगी चाबी आपकी गाड़ी, अभी आ जाएगी मेरी बेटी। अब देखना डॉक्टर साहब, अवेंजर बन जाएंगे। और बनेगा। हाँ, और अवेंजर। एक बड़ी सी बंदूक निकलेगी, अब देखना। ये थोड़ा मसल्स को रिलैक्स करो। ज़रूर ज़रूर सर। क्या बात है। नहीं, ये बड़ों के लगते हैं। नहीं, ये शैम्पू है डॉक्टर साहब। ये शैम्पू नहीं, ये लोशन है। आपने देखा है जब सर्दियों में ड्राइनेस होती है, मॉइस्चर करने के लिए मम्मा लगाती है ना आपके, हैं? आँखों पे भी। सर बेटी अल्लाह का इतना हसीन तोहफा है कि क्या इनकी तारीफ़ करे इंसान। रहमत, रहमत जी बेशक। बल्कि नेमत है। दो चीज़ें रहमत है इंसान को। हाँ जी, बिल्कुल। एक बारिश है, एक बेटा। बेशक सर, बेशक। बाबा के मसल्स जो रिलैक्स कर रहे हैं। बाबा की बैकबोन को रिलैक्स करो।
थैंक यू मेरी जान बेटी। वो देखो क्या लेकर आ रहा है। Your favorite part of the session? वन ऑफ माई फेवरेट पार्ट सर। यार क्या ही बात है डॉक्टर साहब। इसके आउटपुट बहुत अच्छे हैं। जी डॉक्टर साहब, मेरा एक्सपीरियंस बहुत बेहतरीन रहा। मतलब यहाँ पर शोभन है मेरे। हाँ जी ये रही इधर का नहीं डॉक्टर, यहाँ पे आएगा। ये जी शायद यहाँ। जी ये exactly। जी ये डॉक्टर क्यों है ये जॉइंट है, ये जॉइंट है। ओके मैं बताता हूँ आपको। आदिया क्लैपिंग कर रही है। अभी एंजॉय कर रहे हैं आप। बाबा जी सेशन बाबा ले रहे हैं, एंजॉय आप कर रहे हैं।
यस एग्जैक्टली डॉक्टर साहब। अभी चल रहे हैं, बस हो गया। सर ये है सैक्रोइलिक जॉइंट। ओके यहाँ पे हमारे पेल्विक बोन और सैक्रम जो है वो इकट्ठे जुड़ती हैं। ओके ये ज़्यादातर बैठने की वजह से, जी। चलने की वजह से ठीक है। और ऑकवर्ड पोजीशन लेने की वजह से जो है इसमें स्टिफनेस आती है। बाज़ दफ़ा इसी लेवल पे हमारी नर्व भी कंप्रेस हो रही होती है, लेकिन नर्व कंप्रेस जब होती है तो हमें पेन जो है वो रेडिएट करता है। कोई खतरे की बात नहीं, कोई खतरे की बात नहीं, कुछ भी नहीं है। बस इसको रिलैक्स करेंगे फिर भी fine। Deep breathe in, deep breathe in, out, in. सीधे हो जाइए सर। Wow. Relax. Yes. ओहो, क्या बात है सर, क्या बात है। अरे वाह भाई वाह। अगर किसी को तकलीफ है ना, इनके पास आ जाएंगे, वहाँ से आवाज़ें निकालते हैं जहाँ हमें पता नहीं है। डॉक्टर साहब क्या बात है। अच्छा लग रहा है मेरी बेटी को देख के। क्या चाह रहा है? इसे कहते हैं मस्कुलर स्ट्रेच। यस सर। रिलैक्स। वेरी बेटर, वेरी बेटर। अच्छा जी। फोल्ड करें। नीचे। रिलैक्स। थोड़ा सा ऊपर को जाइए, अंदर को जाइए। समझ क्या हुआ, बेहतरीन लगता है।
अरे क्या बात है जी, हज़ारों साल यार, क्या बात है डॉक्टर साहब, भाई वाह। अच्छा वेरी यस, इतना ज़्यादा नहीं डॉक्टर साहब, लेकिन राइट वाली पे ज़्यादा था जितना आपने उसमें। हाँ, अल्लाह का शुक्र है इसमें है, लेकिन वो पेस सीट हो जाए जी अलग से बिल्कुल। राइट। हर दफ़ा कुछ नया सिखा देते हैं। वेरी प्रेशरफुल सर। इसमें थेरेपिस्ट की भी जान लगती है। थेरेपिस्ट को एक बेनिफिट है सर, वो जिम ज्वाइन करने की जरूरत हाँ है। जी, आप लोग हर तरह की बॉडी वेट के ऊपर आप तो एक्सरसाइज कर रहे हैं ना, बिल्कुल राइट। क्या बात है। हाँ ले ठीक। सर इस तरफ पाँव सर, सर इस तरफ। पाँव सर। अच्छा जी, अच्छा। मैं तकिया लेके ज़रा नवाब शाह के लिए निकल गया। अंदर बैठ थोड़ा सा जगह दीजिएगा बच्चा। आधी जगह दीजिए डॉक्टर अंकल को। बस थैंक यू। गुड गर्ल मेरी बेटी। अंदर ओए होए होए होए, सिंधी में सब हमारे शहर। कैसा लग रहा है? बेहतरीन, वन ऑफ द वेरी गुड एक्सपीरियंस वंस अगेन। उससे ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस मिला। इंशाल्लाह जब भी आएंगे तो नए वो तो आपने मेरी तकलीफ को मद्देनजर रखते हुए किया एग्जैक्टली। है इसमें ना हमने आपको पेन मैनेजमेंट दिया जी। था। इसमें मैंने आपको एक्सरसाइजेज भी दी हैं, पेन मैनेजमेंट की तरफ भी गए हैं, लेकिन मैं मोबिलाइजेशन मैनिपुलेशन की तरफ भी गए हैं। तो इसमें कुछ ज़्यादा था उससे, हाँ, मैंने इस बार उससे ज़्यादा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इट वाज वेरी अमेजिंग एक्सपीरियंस। नंबर जी पेशेंट का फीडबैक भी हमें मिल गया है, बहुत अच्छा इनको महसूस हो रहा है इस वक्त। आई एम वेरी वेरी बहुत रिलैक्स हो गया, बहुत ज़्यादा Thank you रिलैक्स। so much. अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह, दुआ में याद रखें और फिर कुछ नया लेकर आऊँगा।